दोस्तों नमस्कार, कैसे हो आप? आपका एक बार फिर स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल ड्रीमर्स पर। दोस्तों आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे, आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। दोस्तों ऐसे ही मन लगाकर पढ़ते रहिए और इस चैनल के साथ जुड़े रहें। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं 10 इम्पोर्टेंट जो भी वोकेबलरी के मोस्ट इम्पोर्टेंट वर्ड्स है वो लेके आया हूँ। दोस्तों ये 10 वर्ड ऐसे हैं जो कि पिछले एग्जाम्स में आ चुके हैं और आने वाले एग्जाम्स में पूरे चांस है इनके आने की। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें, इस चैनल के साथ जुड़े रहें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों इस बेल आइकन को आप प्रेस कर लें जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन रेगुलर मिलते रहें। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। दोस्तों वर्ड नंबर 1 पे आती है, यानी वोकैब नंबर 1 पे जो दोस्तों फर्स्ट वर्ड है वो है ब्रेस, यानी कि जो एक वर्ब है। इसका अर्थ होता है दोस्तों फोर्टिफाई, यानी कि बंधनी, यानी कि किसी के बंधन में, यानी कि अगर कोई जैसे कि दास होता है किसी के बंधन में रहता है तो क्या बोलते हैं इसको, इसका अर्थ क्या होता है ब्रेस का? बंधन। सिनोनिम्स हो जाएंगे इसके ग्रीड या फिर प्रिपेयर। और दोस्तों जो इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे फ्री या फिर लेट गो, उसको जाने दो या फिर उसको फ्री कर दो, यानी कि फ्री यानी कि आज़ादी। एग्जाम्पल दो हो जाएगा दोस्तों, द पोस्ट वर ब्रेस्ड बाय टिम्बर, जिसका एग्जाम्पल हो जाएगा दोस्तों। तो जो ब्रेस का जो अर्थ है यानी कि बंधनी, यानी कि फोर्टिफाई। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वर्ड पर। दोस्तों सारे इंपॉर्टेंट वर्ड है ये, आप प्लीज इनको नोट करते हो चलिए अपनी नोटबुक में। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगे प्लीज वीडियो को लाइक करें। टर्जिड, टर्जिड मतलब ये एक एडजेक्टिव है दोस्तों। इसका अर्थ क्या होता है? स्वेलन। स्वेलन क्या होता है दोस्तों? सूजा हुआ। स्वेलन क्या होता है? सूजा हुआ। इसकी तो सिनोनिम्स है, देख लेते हैं दोस्तों एक बार। ब्लोटेड या फिर डिसइंटेंटेड। डिसइंटेंटेड यानी कि इसका जो अर्थ होता है वो सूजा हुआ होता है। एंटोनिम्स दे देते हैं दोस्तों, प्लेन या फिर सिंपल। प्लेन या फिर सिंपल। एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों, ए टर्जिड रिवर वॉज अहेड दिस वे। ए टर्जिड रिवर वॉज अहेड दिस वे, यानी कि जैसे कि कोई सड़क है दोस्तों प्लेन और उस पे आगे कोई रिवर है। ऐसे ऐसे कोई रिवर है तो उस पे एक पुल होगा जो थोड़ा उभरा हुआ होगा पुल। तो आगे क्या है? अहेड हिस वे, यानी कि ये टर्जिड रिवर, यानी कि इसको बोल सकते हैं कि उठा हुआ भी, यानी कि सूजा हुआ। जैसे कि आप एक चोट लग जाती है, कुछ सूज जाता है तो वो थोड़ा फूल जाता है, यानी कि स्वेलो हो जाता है दोस्तों। ऐसे आप याद रखिए, यानी कि टर्जिड क्या होता है? सूज जाना। या फिर टर्जिड को दूसरे वे में भी यूज कर सकते हैं, जैसे कोई रिवर है, पुल है, वो उठा हुआ होता है तो उसको आप बोल सकते हैं टर्जिड रिवर, या फिर टर्जिड ब्रिज बोल सकते हैं। चलते हैं दोस्तों आगे। ट्रोव, ट्रोव क्या होता है दोस्तों? इसका जो अर्थ होता है वो तो होता है दोस्तों जमाव। और जो इसका इंग्लिश में मीनिंग होता है वो तो एग्रीगेशन। एग्रीगेशन क्या होता है दोस्तों? एग्रीगेशन में क्या होता है? जमाव। सिनोनिम्स क्या हो जाएगा दोस्तों? एग्रीगेशन या फिर एग्लोमेरेशन। एग्लोमेरेशन क्या होता है? जमाव। और दोस्तों जो एंटोनिम्स हो जाएगा वो हो जाएगा सब्ट्रैक्शन या फिर डिस्पर्सल। इसका एक एग्जांपल ले लेते हैं। आई सा द कॉलर कंटेन ए ट्रोव ऑफ रेयर वाइन। तो दोस्तों जिसका अर्थ है ट्रोव का वो क्या है? जमाव। आप याद रखेंगे, प्लीज नोट करते हुए जरूर चलें। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वर्ड पर। टर्बिड, टर्बिड क्या होता है दोस्तों? डेंस, यानी कि गंदा। डेंस, गंदा। ये एक एडजेक्टिव है दोस्तों टर्बिड। इसको सिनोनिम्स होंगे वो हो जाएंगे मडी या फिर मरकी, यानी कि बहुत ही गंदा। मडी यानी कि मिट्टी वाला, यानी कि आप देख सकते हैं। एंटोनिम्स क्या है दोस्तों? क्लियर, यानी कि साफ, नीट एंड क्लीन, बिल्कुल क्लियर। इट वाज ए टर्बिड वेदर, बहुत ही गंदा वेदर था। आप इसको ऐसे बोल सकते हो, यानी कि जो डेंस हो या गंदा है। तो टर्बिड का मीनिंग क्या हो जाएगा? गंदा। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पर। दोस्तों ऐसी वीडियो मैं पहले अपलोड कर चुका हूँ, आप जाकर प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। इससे पहले कि आपको 2 वीडियो मिल जाएंगी, उसमें मैंने समझाया हुआ है बहुत सारे वर्ड जो कि इंपॉर्टेंट है और पिछले एग्जाम से लिए हुए हैं। उसका जो लिंक होगा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ट्विंज, ट्विंज मैंने क्या होता है दोस्तों? शार्प पेन, यानी कि टीज। शार्प पेन होता है, जैसे किसी को भी दर्द हो जाता है, अगर वो बहुत ही ज्यादा दर्द है तो उसको क्या बोलते हैं? शार्प पेन या फिर ट्विंज। ऐसे बोलते हैं जिसको, या फिर पैंग बोल देते हैं। एंटोनिम्स क्या होंगे दोस्तों? एडवांटेज या फिर ब्लेसिंग, बिल्कुल खुश, या फिर ऐसे जो इसका इसका विपरीत मीनिंग है दोस्तों ये, यानी कि इसके एंटोनिम्स हैं। आई वॉज फीलिंग ट्विंज इन माई हील्स, यानी कि उसकी जो एडी है उसमें बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा है, यानी कि पेन हो रहा है। तो ट्विंज का मतलब क्या होता है? शार्प पेन। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वर्ड पर। दोस्तों प्लीज इनको नोट करते हो चलिए, अगर आपसे कोई वर्ड नहीं आता है। रिपेल, रिपेल क्या होता है दोस्तों? हटाना या फिर टालना। पुश अवे। रिपेल दोस्तों आप ऐसे भी याद कर सकते हो, जैसे कि 2 चुंबक होते हैं, उनके सेम सेम
जो पोल होते हैं अगर एक दूसरे के पास लाते हैं तो एक दूसरे को रिपेल करते हैं दोस्तों, यानी कि एक दूसरे को दूर हटाते हैं। क्या इसका मतलब? हटाना या फिर टालना। इसका दो एक और मीनिंग दे लेते हैं सिनोनिम्स, वार्ड ऑफ या फिर फैंड ऑफ। एंटोनिम्स क्या हो जाए दोस्तों? अप्रूव या फिर एड, एक्सेप्ट करना या फिर मिल जाना, हटाना। ही रिपेल्ड द एनिमीज अवे, उसने दुश्मनों को दूर भगाया, यानी कि अपने से दूर टाल दिया। तो रिपेल का क्या अर्थ होता है दोस्तों? हटाना या फिर टालना। चलते हैं दोस्तों आगे, अगले वर्ड पे चलते हैं। सातवें वर्ड पे चलते हैं दोस्तों, इंसर्जेंट। इंसर्जेंट क्या होता है दोस्तों? ये एक एडजेक्टिव है, इसका अर्थ होता है रिबेलियस यानी कि द्रोही। जो भी रिवोल्यूशनरी होता है, एनरिकियल होता है दोस्तों। एनरिकियल होता है इसका एक मीनिंग, और रिवोल्यूशनरी होता है जो क्रांतिकारी होता है, रिबेलियस होता है द्रोही होता है। एक होता है इसके जो एंटोनिम्स होने हो जाएंगे, यानी कि जो इसके विपरीत अर्थ वर्ड हो जाएंगे वो कौन हो जाएंगे? ओबीडेंट या फिर सबऑर्डिनेट, इसके एंटोनिम्स होंगे। एक बार इसको एग्जांपल दे लेते हैं। द इंसर्जेंट एक्टिविटीज एक्टिविट्स वर किल्ड, द इंसर्जेंट एक्टिविट्स वर किल्ड। तो दोस्तों इंसर्जेंट क्या है? द्रोही, रिबेलियस। इसको आप याद रखेंगे दोस्तों। चलते हैं अगले पॉइंट पर, यानी कि वर्ड नंबर 8 पे चलते हैं, प्रोविंशियल। प्रोविंशियल क्या होता है दोस्तों? ये एक एडजेक्टिव है। नैरो, इसका जो अर्थ है वो नैरो यानी कि संकीर्ण होता है। जिसके सिनोनिम्स है वे है बाइगोटेड या फिर हाइड बाउंड। इसके जो एंटोनिम्स है यानी कि जो इसके विपरीत वर्ड है वो है ब्रॉड माइंडेड या फिर लिबरल। दोस्तों यहाँ से आप ऐसे भी देख सकते हैं जैसे कि आप किसी को बोल देते हैं यार बहुत ही नैरो माइंडेड है, यानी कि उसका छोटी सोच रखने वाला आदमी है, तो उसको क्या बोलते हैं? प्रोविंशियल। इसके जो सिनोनिम्स है वो बाइगोटेड या फिर हाइड बाउंड होगा। जो इसका एंटोनिम्स हो जाएगा वो जाएंगे ब्रॉड माइंडेड या फिर लिबरल। जिसका एग्जांपल है वो देख लेते हैं, द प्रोविंशियल व्यूज मस्ट बी चेंज, यानी कि जो लोगों की छोटी सोच है उसको चेंज करना पड़ेगा हमें हमें ये इसका अर्थ है दोस्तों। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वर्ड पर। दोस्तों सारे इंपॉर्टेंट वर्ड है, और दोस्तों ऐसी वीडियो मैं लाता रहूंगा, रोज लाता रहूंगा। आप प्लीज इस चैनल को जरूर फॉलो कर ले, मैं आपको बोल रहा हूँ। क्योंकि जो ये वीडियो होने वाली है आगे वाली, जो कि एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और आपके जो एग्जाम है वे भी पास आ रहे हैं, तो दोस्तों इस चैनल को फॉलो कर ले आप। रिटेलिएट, रिटेलिएट क्या होता है दोस्तों? गेट इवन विद समवन, जैसे को तैसा, यानी कि जैसे को तैसा जवाब देना। तो इसका जो सिनोनिम्स हो जाएगा वो जाएंगे रेसिप्रोकेट या फिर रेस्ट्रोस्पेक्ट। जो एंटोनिम्स हो जाएंगे दोस्तों, पार्डन या फिर फॉरगिव, यानी कि त्यागना या फिर छोड़ देना। या फिर जो इसका रिटेलिएट का जो मीनिंग होगा वो जो है जैसे को तैसा हो जाएगा। जिसका सिनोनिम्स है वो है रेसिप्रोकेट या फिर रेट्रोस्पेक्ट हो जाएगा दोस्तों। इसको आप याद रखेंगे, यानी कि दोस्तों सिनोनिम्स भी आप याद करते हुए चलिए, क्योंकि सिनोनिम्स भी पूछे जा सकती है दोस्तों। तो आप एक साथ वर्ड को भी याद कर ले और सिनोनिम्स को भी याद कर ले दोस्तों। इसका एग्जांपल देख लेते हैं। द एनिमी डिड नॉट रिटेलिएट एट द सेम टाइम, यानी कि जो एनिमी थे उन्होंने एक ही टाइम में, यानी कि जब हम कार्यवाही कर रहे थे उस टाइम पे कोई जवाब नहीं दिया दूसरी साइड से। चलते हैं दोस्तों अगले वर्ड पर, वर्ड नंबर 10 पे चलते हैं। प्रोफाउंड, प्रोफाउंड दोस्तों एक एडजेक्टिव है। इसका जो अर्थ होता है वो होता है थॉटफुल, प्रकांड। जिसके सिनोनिम्स हो जाएंगे वो जाएंगे फिलोसफिकल या फिर थोरो। दोस्तों जो बहुत इंटेलिजेंट होता है, यानी कि जो बहुत ज़्यादा सोचता है किसी चीज़ के बारे में, जो बहुत ज़्यादा उत्सुक रहता है कुछ पूछने के लिए, इसको इसका अर्थ होता है प्रोफाउंड। जिसके एंटोनिम्स हो जाएगा दोस्तों वो जाएगा सुपरफिशियल या फिर अनइंटेलिजेंट। दोस्तों इसका एग्जांपल देख लेते हैं। ही टुक प्रोफाउंड स्टेप, उसने एक बहुत ही थॉटफुल स्टेप लिया अपनी लाइफ में। तो दोस्तों आपको ये वर्ड कैसे लगे दस प्लीज़ कमेंट करके जरूर मुझे बताएं। और दोस्तों इसके नेक्स्ट पार्ट भी आएंगे, आप प्लीज़ चैनल को फॉलो करें और बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे कि आपके पास सारे नोटिफिकेशन हर एक वीडियो के जो आने वाली है उनके मिलते रहें। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ड्रीमर्स। थैंक यू सो मच, सी यू अगेन।